सुबह की हवा में मिट्टी की महक घुली हुई थी। पेड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था और उस रोशनी में एक शेर धीरे धीरे चलता दिखाई दिया। लियो दूसरों की तरह चमकीले कपड़े नहीं पहनता था, न ही कोई मानवीय ड्रेस। वह अपने शेर जैसे असल रूप को ही अपनी पोशाक मानता था। उसकी गर्दन पर वो प्राकृतिक सुनहरी अयाल थी, कमर पर सूखे पत्तों से बनी साधारण सी बेल्ट बंधी थी और उसके पंजों पर छोटी छोटी सफेद रेखाएं, जैसे किसी बच्चे ने प्यार से रंग भर दिए हो। ये सब सजावट नहीं, उसकी पहचान का विस्तार थे। लियो नाचना चाहता था, पर शेरों की दुनिया में नाच एक अजीब बात थी। हर शेर की पहचान उसकी दहाड़ होती है और लियो अपनी दहाड़ के साथ ताल भी चाहता था। आज जंगल में टैलेंट शो की घोषणा थी। जानवर अपना हुनर दिखाएंगे, मोर अपनी पूंछ, हाथी पानी की कला, तोता अपनी आवाज, बंदर करतब और लियो। वह नाचना चाहता था पर डरता था। क्या सब हंसेंगे? क्या शेर को नाचना चाहिए? शाम के समय वह अकेले नाचने की कोशिश कर रहा था। उसकी अयाल हिलती, पंजे मिट्टी पर ताल बनाते, कभी कदम फिसल जाता, कभी संतुलन टूट जाता। तभी पीछे से पत्ते हिले। कछुआ, खरगोश और हिरण उसे चुपचाप देख रहे थे। पहले उन्हें थोड़ा अजीब लगा, एक शेर नाच रहा था, पर फिर वे मुस्कुराने लगे, क्योंकि उसके नाच में कोई मजाक नहीं, सच्चाई थी। कछुए ने कहा, तुम्हारा रूप शेर जैसा है, पर तुम्हारा दिल हवा जैसा हल्का। नाचो लियो। खरगोश बोला, मैं तुम्हें हल्के कदम सिखाऊंगा। हिरण बोली, मैं ऐसी जगह खोजूंगी जहाँ कोई तुम्हें डरे नहीं, सिर्फ समझे। लियो की आंखों में रोशनी आ गई, जैसे सूरज ने कैंची उठाकर उसके डर के बादल काट दिए हों। रोज शाम को चारों दोस्त एक जंगल नदी के किनारे इकट्ठा होते। मिट्टी मुलायम, पानी की आवाज ताल देती और आसमान में बढ़ते तारे जैसे दर्शक बन जाते। लियो नाचता, धीरे धीरे, फिर तेज, फिर हल्का उछाल, फिर अयाल को झटकना। हर दिन कुछ नया। उसकी शेर जैसी शर्मीलापन अब शेर वाली गरिमा में बदलने लगा था। कभी वह गिरता, कभी हंसता, कभी पंजा ठोक कर ताल पकड़ता। धीरे धीरे उसका डर का जंगल उसके आत्मविश्वास का मैदान बन गया। लियो झील के किनारे बैठा था। झील में उसका प्रतिबिंब, एक असली शेर जैसा रूप, मगर आंखों में कलाकार का सपना। वह खुद से बोला, क्या मैं कल मंच पर खड़े होने लायक हूं? उसकी अयाल हवा में हिली। चांदनी ने उस पर सफेद चमक डाल दी, जैसे आसमान कह रहा हो, हां, चलो। पहला कदम हमेशा डर का होता है, दूसरा तुम्हारा। तुम नाचते नहीं लियो, अपनी धड़कन दिखाते हो। कल मंच पर तुम अकेले नहीं होगे। तुम्हारा साहस, तुम्हारा असली रूप, सब तुम्हारे साथ होगा। लियो ने झील के पानी को छुआ और फैसला कर लिया, वह असली रूप में नाचेगा, जैसा वह है। अगली सुबह पूरा जंगल उत्साह में था। बांस का बड़ा मंच, जुगनुओं से बनी लाइट्स और दर्शकों की पंक्तियां। कार्यक्रम शुरू हुआ। तोते ने गाया, मोर ने नृत्य किया, बंदरों ने कलाबाजी की, हाथी ने पानी से इंद्रधनुष बनाया। अब आते हैं लियो द लॉयल, जो आज अपने असली रूप में हमारे सामने प्रस्तुत होंगे। पूरा जंगल खामोश, पत्तियों तक ने सांस रोकी। दर्शक पहले हैरान, फिर मोहित। शेर की हरकतों में एक नगर नहीं, जंगल की आत्मा थी। लियो नाच रहा था, जैसे दहाड़ को ताल में बदल दिया हो, जैसे उसकी अयाल हवा में कहानी लिख रही हो, जैसे जमीन को बता रहा हो, मैं जैसा हूं वैसा ही सुंदर हूं। और फिर तालियां, गर्जना जैसी तालियां। जुगनू चमकने लगे, छोटे जानवर खुशी से उछले, दोस्त चीखे, लियो, लियो। इस साल का सबसे प्रशंसित प्रदर्शन, लियो द डांसिंग लायन।
तुमने साबित किया कि असली रूप ही सबसे बड़ी पोशाक है। और नाच सिर्फ हिम्मत की भाषा है। आज जंगल तुम्हें सिर्फ शेर नहीं, कलाकार भी मानेगा। लियो ने आसमान की ओर देखा। तारे जैसे सिर हिलाकर उसकी सफलता पर मुस्कुरा रहे थे। कहानी हवा में तैरती है जैसे किसी पत्ते की कोमल आवाज। कभी कभी सबसे बड़ा सौंदर्य वही होता है जो आप पहले से हैं।